शेम फिशिंग ग्रुप में सबको स्वागत करते हैं। आज ये मछली के लिए चारा बनाने लगे हैं, आटा। ये स्पेशली रहू और गुलफाम के लिए इंशाल्लाह। एक कप लेना है गंदम का आटा आपने, ये एक कप से थोड़ा सा कम है। इसमें डालना है आधा कप चावलों का आटा, तकरीबन इतना सा। ये हमने लिया, इसमें राइस पॉलिश पाउडर कहते हैं इसे, तकरीबन आधा कप। ये है राइस पॉलिश पाउडर, या मिल वगैरह से, चावलों की मिल जो होती है ना, वहाँ से मिल जाता है नॉर्मली। ये लेनी है हमने एक कप। इसमें पीली सरसों की खाल, इसे लेके हमने भुनाई करनी है पहले इसकी ना अच्छे से भुनाई करके तकरीबन एक कप के करीब ये लेनी है। यह है बादामों की खाल, ये भी तकरीबन आधा कप डालनी है। इन सारी चीज़ों को लेके अच्छे से मिला लेना है। अगर गुलफाम के लिए आपने ज़्यादा खेलना है तो इसमें आपने एक कप शक्कर का डाल मिक्स कर लेना है। अगर गुलफाम के लिए बनाना है तो इसमें एक कप शक्कर का मिला लेना है। और कोशिश करें गुलफाम के लिए कि पीली सरसों की खाल ना इस्तेमाल करें, बादामों की खाल में ये चारा बनाएं। इसे अच्छे से मिक्स करके आपने वो डब्बा तकरीबन एक आपने नान ले लेना और उसे 10 मिनट से पहले पानी में भिगो देना, ऐसे नरम कर देना। इसे ये देख रहे हैं तो बिल्कुल नरम हो जाए, ऐसे ऐसे नरम कर देना आपने। और ये हमारा स्पेशल लिक्विड है, इससे रेड वाटर बनाया हुआ हमने। ये भी इंशाल्लाह आपको और करीब इसका फार्मूला बताएंगे। ये चारे में भी यूज़ होता है और आटे के बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल करना है। इसको तकरीबन हमने इतना इसमें मिलाना है। इसे मोवा भी कहते हैं। रहू के लिए अगर आपने खेलना तो इसमें 2 या 3 ड्राफ्ट वनीला एसेंस के डाल लेंगे तो वो बहुत अच्छा उसका रिजल्ट आएगा। रहू के लिए खास तौर पर वनीला एसेंस के 2 से 3 ड्राफ्ट इस चारे में, आटे में मिक्स कर लेने, उसके ऊपर रहू और माशाल्लाह बहुत अच्छा ही है। इसको अच्छे से मिला लेना, मिल जाए तो इसमें ये मिला लेना। खाई तो मामू के घर और तो नहीं कुछ खाया, सारे अंडे खा लिए। अगर नान नहीं मिलता आपको तो इसमें ब्रेड भी मिक्स कर सकते हैं आप। ब्रेड के किनारे निकाल के नान की जगह वो भी मिक्स कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करके मिला लेना, सब यकजान होती है।
आज 8 सितंबर 2013 बरोज़ बुध। दरियाओं के सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि तालब वाले 11,000 पानी छोड़ दिया, जो तकरीबन आज शाम तक पहुँचेगा। फिलहाल वहाँ तालब वाले दरिया चनाब पे शिकार नहीं हो रहा। इस टाइम जो शिकार हो रहा है वो हवेलियाँ दरिया झेलम पर हवेलियाँ हो रहा है, लंगर वाला, झावड़ियाँ, दरिया झेलम के तकरीबन पॉइंट्स पे शिकार हो रहा है। अगर किसी भाई ने जाना हो तो वहाँ दरिया झेलम पे शिकार खेल सकता है। तो इसमें आधी चीज़ें भी बहुत डलती हैं। कर दी ऐसे करके आपने अच्छे से मैश कर देना। मुझे लग रहा है मच्छी ही बना दे। आवाज़ें तो मार रहा है मैं इतनी आवाज़। मस्जिद में आ रहा। अच्छा मस्जिद में होता नज़ारा दादा जाएगा। ऐसे ऐसे अच्छे से कर देना। 3 दिन से फोन कर रहा हूँ, दादा बनाता हूँ ना तकरीबन हमारी आटा तैयार हो गया। इसे आप कुंडी में भी डाल सकते हैं, सिंगल और गुच्छे में, दोनों में। आटे को भाई इतना गंदा नहीं करना है तो ऐसे बिल्कुल नरम, ज़्यादा सख्त नहीं करना है अगर मछली इसे मुंह में डाले और कुक हो जाए। सख्त करेंगे तो फिर मछली से हट नहीं होगी। ये बिल्कुल ऐसे नरम रखना है। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, स्क्रीन पर ये बेल आइकन को पुश करें ताकि इंशाल्लाह मज़ीद चारे की और मज़ीद वीडियो आपको जैसे जैसे बनती है आपके पास पहुँचती रहेगी। तो तुम्हारा 10 मिनट नहीं रखना। अच्छा, अभी फ्रिज में रख लिया। हाँ, ऐसे फ्रिज में रखते हैं।